ऑलराइट सो गाइज रात के बज रहे हैं अराउंड 1 बज रहे हैं और मैं अभी शावर लेके आया हूँ। तो आज नाइट राइड का प्लान है, नाइट राइड में जाएंगे क्योंकि कन्नौज जो है काफ़ी दूर है, कुछ हद तक ज़्यादा दूर नहीं है, 400 किलोमीटर है एग्री, बट क्या है कि बस ऐसे ही नाइट राइड ट्राई करना था तो चलेंगे, निकलेंगे। फिर रास्ते का शायद मैं व्यू ना ले पाऊँ क्योंकि काफ़ी अंधेरा रहेगा, रात में कुछ ऐसा दिखाने लायक रहेगा भी नहीं। तो मैं डायरेक्ट मिलूँगा कुन्नूर या फिर बीच का कुछ आपको नज़ारे जो मिलेंगी तो मैं दिखा दूँगा। और सबसे अच्छी चीज़ ये है गाइज़, और मेरा रीज़न ये है अर्ली मॉर्निंग जाने का कि मेरा जो बाइक है, ठीक है, तो उस कंडीशन में नहीं है कि मैं उसको ज़्यादा रेस चला सकता हूँ। तो यहाँ से अराउंड 7 आवर्स की जर्नी दिखा रही है गूगल मैप पे, बट मैं इसको आराम से 10 to 12 आवर्स में कंप्लीट करूँगा। और 3 PM चेक इन है, तो अर्ली चेक इन अर्ली चेकआउट, नो इश्यूज़, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। अगर ऐसा होता है तो आप होटल वाले से बात कर सकते हो, पहले ही डिस्कस कर सकते हो कि हाँ सर मुझे अर्ली चेक इन करना है, अर्ली चेकआउट करना है, तो वो लोग कभी मना नहीं करते हैं। एक्चुअली मेरे साथ ऐसा हो जो पहले बार, बहुत बार ऐसा हादसा हुआ है, मतलब ऐसा होता रहता है, तो ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है। तो अभी बात ये है कि नाइट राइड फर्स्ट टाइम लाइफ में ट्राई कर रहा हूँ और रिव्यू आपसे ज़रूर शेयर करूँगा। और आपने देखा होगा कि मैंने अपने बाइक में न्यू लाइट भी लगाया है जिससे कि रात में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो मैं ट्राई करूँगा कि सनराइज़ होने से पहले मैं मैसूर क्रॉस कर जाऊँ और जितना ज़्यादा रास्ता कवर कर लूँ उतना अच्छा है, क्योंकि फिर सुबह ट्रैफिक, गर्मी ये सब भी आएगी। तो कन्नूर ऑब्वियसली गर्म जगह है, तो चलते हैं, फिर देखते हैं क्या है नहीं है। तो रास्ते में कवर करना है जितना ज़्यादा हो सके। नाइट को इसलिए निकलने का रीज़न क्या है आपको मैंने बता दिया है, तो फिर मिलते हैं आगे, कुछ अच्छा होता है तो। ये रहा मेरा कैमरा का सारा चीज़ इसमें है, कैमरा, ट्राइपॉड वगैरह जो भी है, कैमरा स्टैंड सब कुछ है। शूज़ रेडी है और सामने मेरा जैकेट रेडी है जो कि मैं इस बार यूज़ करने वाला हूँ। तो ये 3 चीज़ ज़्यादा फोकस किया मैंने क्योंकि ठंड बहुत होती है रात को बैंगलोर में। तो चलते हैं गाइस, रात के 3 बज रहे हैं और पेट्रोल पंप पे पेट्रोल लेने आया था। देखो गाइस सब लोग सो रहे हैं यहाँ, पेट्रोल देने वाले भी नहीं हैं। तो अभी और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं फिर जो होता है। सो गाइस सुबह के बज गए हैं 6 और नींद अच्छा खासा आ रहा है। और सनराइज़ आप देख लो पीछे, अभी स्टार्ट हुआ है सनराइज़ होना। तो अभी सनराइज़ स्टार्ट हुआ है और हालत थोड़ा ख़राब है, काफ़ी ठंड है। आवाज़ से पता लग रहा होगा आपको, तो आवाज़ से आपको पता लग रहा होगा कि मेरा क्या हाल है। तो ये लेदर जैकेट के बाद भी मुझे काफ़ी ज़्यादा ठंड लगा। पीछे देखो लोग जो है आग जलाकर पीछे ना आराम से सेक रहे, मज़ा आ रहा है देखकर। तो अभी मैं जा नहीं सकता क्योंकि मुझे अर्जेंट है, मुझे निकलना है अभी यहाँ से, क्योंकि मैं थोड़ा सा ब्रेक ले लिया कि हाँ भाई नींद ज़्यादा ना आए इसके लिए, क्योंकि पूरे रात ट्रैवल करना थोड़ा सा चैलेंजिंग होता है गाइज। मतलब अगर आप प्रोफेशनल हो, आप जानते हो कि कैसे ड्राइव करना है तो कर सकते हो, अदरवाइज़ प्रॉब्लम हो सकता है। तो आप देख लो, मतलब जैसा लगता है। फिर मिलते हैं आगे।
गाइस बज चुके हैं अभी सुबह के 8। सनराइज़ हो चुका है, आप देख लो पीछे काफ़ी अच्छा। तो अभी मैं रुका हूँ थोड़ा सा मतलब वार्म अप कर रहा हूँ। मतलब काफ़ी ठंड था पूरे रात, मतलब क्या मज़ा आ गया गाइस। टू बी फ्रैंक ये लेदर जैकेट ना कुछ भी नहीं है उस ठंड के आगे। तो अभी मैं ऑलमोस्ट मत्तीकेरी पहुंच गया हूं, यहां से 100 किलोमीटर अराउंड है। तो अभी होटल वाले से बात हुआ, उसने बोला यू कैन डू अर्ली चेक इन, यू कैन बट यू हैव टू डू अर्ली चेकआउट ऑल्सो। आई वाज लाइक ओके फाइन, नो इश्यूज़। सो अभी निकलेंगे हम वहाँ। और तो गाड़ी का तो पता है आपको, मैं बताऊंगा। गाड़ी के साथ एक कांड हो गया आज सुबह सुबह, क्या हुआ वो मैं बताऊंगा, अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूंगा कि क्या हुआ और उसके कारण मेरा ट्रैवल इफ़ेक्ट किया कहीं ना कहीं। आई नो उतना नहीं किया लेकिन कहीं ना कहीं किया। बट टू बी फ्रैंक अच्छा मौसम है, अभी मतलब जितना भी हरासमेंट था सब अभी ख़त्म हो गया है। और थोड़ा बहुत नींद आ रही है क्योंकि रात के 2 बजे से लगातार ड्राइव करे जा रहा हूँ। ठंड के कारण काफ़ी स्पीड भी नहीं मैं बढ़ाया हूँ टू बी फ्रैंक। सो आगे और बढ़ते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ क्या है नहीं। तो बेसिकली मुझे 8 घंटे लगे यहाँ आने को, क्योंकि मैसूर में बहुत ज़्यादा ठंड था और यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी था। कन्नूर जगह का नाम है, बहुत गर्म है। बीच साइड है ना, ऑब्वियसली होगा। तो अभी बात ऐसी होगी कि गर्मी देख के बाहर जाने का कभी मन नहीं कर रहा है, और पूरी रात में ड्राइव किया हूँ। तो अब मैं सोने जाऊँगा आफ्टर हैविंग दिस। इसको खाने के बाद मैं सोने जाऊँगा। उसके बाद शाम को इवनिंग में जब भी नींद खुलता है तो मैं बाहर निकलूँगा। मुझसे अभी बिल्कुल भी होता है ना, शरीर में हिम्मत बिल्कुल भी नहीं है कि मैं बाहर कहीं जाऊँ और एक्सप्लोर करूँ कुछ भी। आँख जानते पूरा रेड हो गया मेरा आँख, बिल्कुल। मिलते थे सो के उठते हैं, खाकर चलो। सो गाइज अभी शाम के 7 बजने वाले हैं और नींद अभी खुला है। तो अभी जाते हैं, अगर कुछ खुला रहा तो वेल एंड गुड, नहीं तो खाना है यार अच्छा वाला। और खाना खा के अच्छे से सोना है। जो भी एक्सप्लोरेशन जो भी होगा कल होगा या फिर परसों कर सकते हैं। परसों भी मतलब मेरा प्लान है, मतलब आफ्टरनून के बाद निकलने का। तो चेक करते हैं अभी फिर और क्या है नहीं है। फिर कुछ मिलेगा तो मैं आपको पक्का शो करने वाला हूँ। तो ट्राई करता हूँ कि अगर बीच एक्सप्लोर कर पाऊँ अभी के समय तो वो मैं कर देता हूँ, ठीक है। ओके सो गाइज फाइनली वी रिच। ये बेबी बीच के आसपास का लोकेशन है जहाँ पे बैठने का अच्छा इंतजाम है। यहाँ पे लोग बैठ सकते हैं, इधर गाड़ी पार्क कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने भी बाइक पार्क किया है यहाँ पीछे, तो यहाँ पे अच्छा जगह है। ओके ओके निंजा फाइन। तो यहाँ पे हैं बीचेस और लाइट काफ़ी कम हो चुका है, तो अभी कुछ एक्सप्लोर नहीं कर सकते। तो जो भी एक्सप्लोर करने का काम रहेगा उसको मैं कल ट्राई करूँगा मॉर्निंग में कुछ फिनिश करने के लिए, क्योंकि आफ्टरनून में तो हिम्मत है ही नहीं बाहर निकलने को, इतना गर्मी है बिल्कुल। फिर मज़े करते हैं। आप देख सकते हो मतलब बगल में समुद्र, इतना अच्छा हवा चल रहा है, फिर भी पसीना चल रहा है। और उस साइड वहाँ पे जो लाइट जल रहा है वो आपका लाइट हाउस है, जहाँ मैं अगले बार कल सुबह ट्राई करूँगा कि रीच हो जाऊँ अर्ली मॉर्निंग, क्योंकि 1 PM शायद वो बंद हो जाता है और उसमें ऊपर तक आप जा सकते हो। तो ट्राई करते हैं कल सनराइज़ वहीं से। How much for this? 10 rupees. Each piece. Okay. This is mango, na? Mango. Okay. Give me 1 plate of this. Plate means you want to cut pieces? Yes, cut pieces. 1 plate 30 rupees. No, then 1 piece only. Just cut and give that. One piece Just put it. whatever. And 1 piece this one. And what is this? What is this one? Shima badana kayo. Non-veg hoga. Choco. Give 2 pieces of this, please. और लोटा का जीरो गप्पी का जेल पैसे डाल
2 flight